ये रेगिस्तान जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान है। पानी का एक एक कतरा सोने से ज्यादा कीमती है। कहीं से पानी मिल जाए ये रेगिस्तान नहीं, जापान इलेक्ट्रॉनिक्स का शोरूम है। यहाँ लोकल और इंपोर्टेड हर ब्रांड हर साइज का रेफ्रिजरेटर मिलता है, डायरेक्ट कूल हो या नो फ्रॉस्ट। जापान इलेक्ट्रॉनिक्स पर 150 प्लस वेरिएंट्स मार्केट से लोएस्ट प्राइसेस पर अवेलेबल हैं। एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, यहाँ पर आपको एक ऐसा रेफ्रिजरेटर भी मिलेगा जो 1 साल के अंदर खराब हो गया तो आपको उसकी जगह बिल्कुल नया रेफ्रिजरेटर दे दिया। 60% एनर्जी सेविंग, ड्राई वेजिटेबल ट्रे, फास्टर कूलिंग सिस्टम, 1 year रिप्लेसमेंट वारंटी, डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, टेम्पर्ड ग्लास शेल्फ, ह्यूमिडिटी कंट्रोल सिस्टम, ट्विन इन्वर्टर, एंटी फंगल गैस्केट, समर सर्वाइवल का असली सोल्यूशन, जापान इलेक्ट्रॉनिक्स।